मित्रों नमस्कार। मैं डॉक्टर अशोक अयोध्यावासी यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में मैं चर्चा करूंगा काली खांसी या कुकुर खांसी की, जिसको इंग्लिश में whooping कफ बोलते हैं। यह बीमारी छोटे बच्चों को होती है, 2 साल से 8 साल तक के बच्चों को। प्रारंभ में जुकाम होती है या हल्का ज्वर आता है, फीवर आता है, साथ में खांसी रहती है। फीवर वगैरह तो ठीक हो जाता है, लेकिन खांसी बढ़ती जाती है। इसमें बच्चों के गले से कुत्ते के खांसने जैसी आवाज़ आती है, एक आवाज़ आती रहती है, जिससे इसको कुकुर खांसी कहा जाता है। यह दिन में कम आती है और इस खांसी का प्रकोप रात में बढ़ जाता है। कई बार रात्रि के अंतिम प्रहर में तो इतना ज़्यादा हो जाता है कि बच्चे खांसते खांसते उल्टी कर देते हैं। तो इस खांसी के लिए, यानी काली खांसी या कुकुर खांसी के लिए, एक सामान्य सा नुस्खा मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ। आशा है आप इस नुस्खे से लाभ उठाएंगे। इस नुस्खे में जो मैंने प्रयोग किया है वो है काकड़ा सिंगी। चित्र में आप देख सकते हैं, काकड़ा सिंगी को पहचान सकते हैं, और यह बहुत आसानी से पंसारी के यहाँ उपलब्ध है। दूसरी औषधि जो प्रयोग किया है वो है छोटी पीपल, जिसको पिपली भी बोलते हैं। तो पीपल को भी आप पहचानते हैं, वैसे चित्र में आप देख सकते हैं छोटी पीपल को। पीपल 2 प्रकार की होती है, एक बड़ी पीपल, दूसरी छोटी पीपल। छोटी पीपल ज़्यादा गुणकारी होती है, तो छोटी पीपल ले लें। तीसरी औषधि है अतीस। अतीस एक पौधे की जड़ होती है, थोड़ा मटमैले कलर की छोटी छोटी गांठ जैसी जड़ रहती है, और ये भी पंसारी के यहाँ आसानी से मिल जाती है। इसको अतिविसा भी बोलते हैं, तो अतीस ले लें। चौथी औषधि है अलसी। अलसी, जिसको कहीं तीसी बोलते हैं, इंग्लिश में फ्लैक्स सीड बोलते हैं, और कहीं कहीं जवस भी बोलते हैं। ये एक प्रकार का तिलहन है, तो अलसी के बीज ले लें। 5वीं औषधि है जवासा। जवासा एक जंगली औषधि है, और इसमें कांटे रहते हैं, और ये एक झाड़ीनुमा पौधा होता है। इसकी भी तासीर गर्म होती है, और यह कफ को निकालने के लिए अच्छा काम करती है। इसको भी मैंने चित्र में दिखाया हुआ है। मैंने कोशिश किया है कि आपको चित्र के माध्यम से सभी औषधियों से परिचय करवा दूं, जिससे आप पंसारी के यहाँ लेने जाएं तो आप उसे समझा सकें, या पंसारी के यहाँ से जो औषधि आपको मिल रही है इन चित्रों से मिलान करके आप समझ सकें कि जो औषधि आपने लिया है वो पूरी तरह से ठीक है। तो इन 5 औषधियों को समान मात्रा में ले लें, और समान मात्रा में लेकर के बारीक पीस करके पाउडर बना लें, या उसको कपड़े से छान करके बिल्कुल बारीक पाउडर बनाएं। और इसकी मात्रा है 2 रत्ती से 4 रत्ती तक। अब 2 रत्ती मैंने बोला तो आपको शायद तौलने में दिक्कत आवे, तो आप एक चीज़ समझिए कि आप 200 मिलीग्राम से 400 मिलीग्राम तक समझें। और ये कर सकते हैं कि आप जैसे टोटल जो औषधि आपकी तैयार हुई है उसकी 10 ग्राम की औषधि में से आप करीब करीब 20 या 24 छोटी पुड़िया बना लें, तो आपकी मात्रा 2 से 4 रत्ती के बीच में आ जाएगी। इसका अनुपान है शहद, जिसको इंग्लिश में हनी बोलते हैं, कई मध भी बोलते हैं। तो आप शहद के साथ में 2 से 4 रत्ती के बीच में मात्रा लेकर के सुबह दोपहर शाम बच्चे को छटाएं,
उसकी खांसी ठीक हो जाएगी। कुछ दिन में ही आपको पूरा आराम लग जाएगा। ये बहुत अच्छी दवा है, स्वयं बनाएं, स्वयं प्रयोग करवाएं और आपको अच्छी लगे, आपको लाभ मिले तो दूसरों को भी बताएं।